नमस्कार दोस्तों, लाइफ इन नटशेल में आपका स्वागत है। भारत मोबिलिटी एक्सपो में टीवीएस ने जहां अपनी शानदार सुपर बाइक्स को शोकेस किया, वहीं फ्यूचरिस्टिक इलेक्ट्रिक स्कूटर्स को भी शोकेस किया। एक प्रोटोटाइप जो टीवीएस रेसिंग का यहां पर एक खड़ा था, वो इतना शानदार लग रहा था कि इस पे से आगे हट ही नहीं रही थी। ये टीवीएस की सुपर बाइक देखने में बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही पावरफुल मशीन लग रही थी और वाकई में टीवीएस ने बहुत ही बेहतरीन काम किया है। बीएमडब्ल्यू के साथ टीवीएस का कोलैबोरेशन है, जिसमें वो RR310 को अब बनाते हैं और उसी की तर्ज पे ये रेसिंग बाइक भी यहाँ पर थी। बीएमडब्ल्यू टीवीएस का ये कोलैबोरेशन के बारे में आपके क्या विचार हैं, कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू सो मच।